आवाज आपको तब तक सुनेगी जितनी आपकी रियल एज है। आओ देखते हैं। ओके, अभी तो सबको सुन रही होगी क्योंकि मुझे नहीं लगता मुझे कोई 70 साल का देख रहा होगा। भाई बहुत तेज है यार, ऐसे लग रहा है कोई कान में चीख रहा है। ओके, अब थोड़ी ठीक हो गई। भाई मुझे तो 18 तक सुनी, लेकिन मेरी एज 18 से तो बहुत ज्यादा है, तो कमेंट्स में बताना आपको कहां तक सुनी।